हेलो फ्रेंड्स, तो यहाँ पर एक अपडेट के बारे में हम लोग बात करेंगे। आपने अगर एसएससी सीएचएसएल का एग्जाम दिए हुए थे टीयर 2 का, यानी पेपर 2 अगर आप अपेयर्ड हुए थे तो उसका रिजल्ट यहाँ पर अनाउंस तो ऑलरेडी हो चुका था। और यहाँ पर यानी 2 मार्च 2020 जो कि आज की डेट है, यहाँ पर जो है मार्क्स अपलोड किए गए। जैसे कि यहाँ पर आप देख पाओगे, अपलोडिंग ऑफ मार्क्स ऑफ पेपर 2 ऑफ कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल 10+2 एग्जामिनेशन 2018। तो यहाँ पर इस पर आप क्लिक करोगे तो आपको ये नोटिस देखने को मिलेगा, जहाँ पर कैंडिडेट्स के मार्क्स जो है वो अनाउंस यहाँ पर किए गए हैं। आपको जाना होगा यहाँ पर कैंडिडेट्स कॉर्नर में, यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा और आप यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एंड विद द हेल्प ऑफ आपका पासवर्ड आप अपने नंबर्स जो है यहाँ पर आप देख पाओगे। उससे भी इम्पोर्टेंट यहाँ पर और एक अपडेट आपके लिए ये है कि हमारी जो ई बुक है यहाँ पर अनाउंस हो चुकी है, अपलोड हो चुकी है हमारी वेबसाइट पर। यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के बारे में आपको सारी डिटेल्स यहाँ पर मिलने वाली है, ठीक है। प्रीवियस ईयर टाइपिंग पैसेज यानी किस तरीके के पैसेज यहाँ पर पूछे गए थे वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। टाइपिंग रूल्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। एसएससी सीएचएसएल में मोस्ट एक्सपेक्टेड टाइपिंग पैसेजेस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। 30 टाइपिंग पैसेजेस एंड सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर आपको डिटेल में बताया गया है कि किस तरीके के रूल्स होंगे, नेगेटिव मार्किंग क्या होगी, आपकी हाफ मिस्टेक, फुल मिस्टेक, सारे डिटेल में यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो इसे डाउनलोड करने के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कुछ छोटी सी अमाउंट पे करके जो है आपको इस ई बुक को डाउनलोड कर लेना है। एक बारी मैं स्क्रॉल करके आपको दिखा देना चाहता हूँ। नीचे आ जाएंगे हम लोग। पार्ट 3 पार्ट 4 यहाँ पर नेचर ऑफ मिस्टेक, हाफ मिस्टेक क्या होगी, फुल मिस्टेक क्या होगी, हाउ टाइपिंग टेस्ट एंड DEST यानी डेटा एंट्री स्किल टेस्ट आर कंडक्टेड बाय एसएससी, यानी किस तरीके से कंडक्ट की जाती है उसकी सारी प्रोसेस यहाँ पर आपको मिल जाएगी। नीचे आ जाएंगे हम लोग और यहाँ पर पार्ट 5 में आपको देखने को मिलेगा रूल्स ऑफ टाइपिंग टेस्ट। एसएससी सीएचएसएल के अलावा भी अगर आपका कोई टाइपिंग टेस्ट होगा तो उसके रिगार्डिंग भी ये ई बुक आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने जा रही है, ठीक है। जैसे कि आप देख पाओगे यहाँ पर ये डेटा एंट्री स्किल टेस्ट का यहाँ पर आपको पैसेज देखने को मिल रहा है। टाइम यहाँ पर दिया गया है 15 मिनट्स का। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पाओगे कुछ इस तरीके का आपका पैसेज होगा। नीचे आ जाएंगे हम लोग और यहाँ पर जैसे कि आप देख पाओगे व्हाट इज डेटा एंट्री स्किल टेस्ट। तो डेटा एंट्री स्किल टेस्ट के बारे में डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। डेटा एंट्री स्किल टेस्ट जो है थोड़ा डिफरेंट होता है टाइपिंग टेस्ट से, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का इनवॉइस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। डेटा एंट्री प्रैक्टिस सेट यहाँ पर दिया हुआ है। कुछ इस तरीके के आपको यहाँ पर इनवॉइसेस दिए होंगे। तो इस ई बुक को डाउनलोड करने के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर यह है कि यहाँ पर कुछ वीडियोस की लिंक आपको यहाँ पर दी जा रही है। हाउ टू इंक्रीज टाइपिंग स्पीड, सम टिप्स इन हिंदी, ये मेरा ही वीडियो है, यहाँ पर आपको मिल जाएगा। हाउ टू कैलकुलेट यानी आपको किस तरीके से कैलकुलेट करना है वो भी आपको यहाँ पर डिटेल में वीडियोज़ के रूप में यहाँ पर मिल जाएगा। तो यही था गाइस एक वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किए है कि एसएससी सीएचएसएल का टाइपिंग किस तरीके का होगा, किस तरीके का पैसेज होगा। तो इस ई बुक को आपको यानी इस PDF को आपको डाउनलोड कर लेना है। नंबर ऑफ पेजेस की अगर बात करेंगे तो 84 नंबर ऑफ पेज यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके कुछ डाउट्स होंगे तो भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर अपडेट है। जिन कैंडिडेट्स के नंबर्स जो है उनको पता नहीं है तो ये कैंडिडेट्स कॉर्नर में जाकर आप अपने नंबर्स जो है यहाँ पर चेक कर सकते हो, पेपर 2 में आपके कितने नंबर्स आए हुए हैं। इसके अलावा भी अगर आपके कुछ डाउट्स होंगे तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। थैंक यू वेरी मच गाइस फॉर वाचिंग द वीडियो। प्लीज़ लाइक करिए इस वीडियो को, शेयर आपको जरूर से कर देना है और चैनल को आपको जरूर से सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि आने वाले समय में यानी कल से यानी 3 मार्च से आपका एसएससी सीजीएल का जो एग्जामिनेशन स्टार्ट होने जा रहा है उसके डिटेल एनालाइज के वीडियो और आपको जो है मैथमेटिक्स, रीजनिंग, जनरल नॉलेज एंड करंट अफेयर्स के इंग्लिश के किस टॉपिक से आपको कितने नंबर्स पूछे जा रहे हैं वो सारे क्वेश्चन हम लोग लेके आएंगे कल से। इसके अलावा फेसबुक पर हमारा ग्रुप है, जैसे कि आप देख पाओगे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, KVS NVS एसएससी सीजीएल का जो CPT एग्जामिनेशन होता है उसके रिगार्डिंग अगर आपका भी अगर CPT एग्जामिनेशन है, टाइपिंग का एग्जामिनेशन है तो यहाँ पर आपको जो है मैसेज मुझे कर देना है और इस ग्रुप के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो उस ग्रुप को भी आपको ज्वाइन कर लेना है। थैंक यू वेरी मच गाइस फॉर वाचिंग द वीडियो। प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिए और मुझे पर्सनल मैसेज भी कर सकते हो आप, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। थैंक यू वेरी मच गाइस।